जी तो व्यूवर्स ये देखिए, आप लोग देख सकते हैं कि माशाल्लाह से हल्की हल्की जो है रेन हो रही है और उसके साथ हल्की हल्की सी क्या धूप भी निकल रही है। माशाल्लाह बहुत प्यारा जो है इस वक्त व्यू लग रहा है। ये देखिए लाइव आप लोगों को दिखा रही हूँ इस वक्त। और हमारे साथ कौन कौन है कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि किन किन ने हमें इस वक्त ज्वाइन जो है किया हुआ है। आज क्या कहते थोड़ी सी रेन हुई है, इस वक्त भी हुई है बारिश, लेकिन अब जो है धूप निकला, ये जो शुक्र है। वरना अगर धूप जो कहते ना निकलती तो मौसम और ज़्यादा जो है सर्द हो जाता। और ये है कि धूप निकलने से बहुत एक अच्छा सा जो है फीलिंग्स आ रही है कि साथ जो है हल्की हल्की बारिश भी है और साथ जो है धूप भी है हल्की हल्की। और अब क्या कहते हैं सब लोगों ने जो है वो जो होती ना कि दिसंबर की पोट्री वगैरह, दिसंबर का वो जो गाना है भीगा भीगा सा, अब वो लगाना सब लोगों ने जो स्टार्ट जो है कर देना है।